गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आपके लिए लाए मोबाइल फ़ोन कूलिंग फ़ैन। आप भी मोबाइल फ़ोन में गेम खेलते होंगे जैसे कि पबजी, फ्री फायर, सीओडी और भी गेम्स। और आप तो गेम तो 3-3 4 घंटे खेलते होंगे। फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हीट हो जाता होगा। आप इस कूलिंग फ़ैन को फ़ोन में लगा लेते हैं तो आपका स्मार्टफोन ज़्यादा हीट नहीं होगा और आप लंबे समय तक गेमिंग कर सकते हैं और अपने गेम को एंजॉय कर सकते हैं। आप इस गैजेट को अपने पावर बैंक या चार्जिंग एडेप्टर में लगा सकते हैं।